हेलो फ्रेंड्स। त्रिनव, आज आप क्या बताने वाले हो? क्वैक क्वैक। क्यों बोले? अच्छा त्रिनव, ये बताओ डक कैसे आवाज करती है? क्वैक क्वैक। क्वैक क्वैक। डॉग कैसे आवाज करता है? भाव। कैट कैसे आवाज करती है? म्याऊ म्याऊ। म्याऊ म्याऊ। और लिजर्ड कैसे आवाज करती है? लिजर्ड। ऐसे। और हैन कैसे आवाज करती है? कुकरुकू। कुकड़ू। और गॉट? गुड। म्याऊ। हॉर्स कैसे आवाज करता है? हाँ। ऐसे आवाज करता है हॉर्स। और बर्ड कैसे आवाज करती है? ची ची ची। और क्या आता है आपको इसमें? फ्रॉग कैसे आवाज करता है? फ्रॉग। कैसे करता है? टोर टोर करता है फ्रॉग। अच्छा, और बताओ, लायन कैसे आवाज करता है? लायन हाँ करके जोर से आवाज दिखाओ लायन की। अरे बाबा। एलिफेंट कैसे आवाज करता है? है करके। काऊ? ऐसे आवाज करता है काऊ। अच्छा, तो अब आपने कितने सारे एनिमल और बर्ड का आवाज निकाल के दिखाया? बोलो। इतना सारा। तो चलो अब बाय बोलो सबको।